ਬਹੁਤਾਤ ਵਿੱਚ ਜਦ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਇੱਕ ਅਜੀਬ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਦੇਖਣ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੀ। ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਚੰਗਾ ਹੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ, ਪਰ ਹੈਰਾਨੀ ਦੀ ਗੱਲ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਇਹੀ ਮਦਦ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਆਲਸੀ ਬਣਾ ਜਾਂਦੀ ਅਤੇ ਭਵਿੱਖ ਵਿੱਚ ਨੁਕਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਇਸ ਦਾ, ਜਦ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਲੇ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਮਦਦ ਦੀ ਵੀ ਆਦਤ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਇੱਕ ਸਹਾਰੇ ਦੀ, ਇੱਕ ਸਾਥ ਦੀ ਉਸਨੂੰ ਕਮੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਣ ਲੱਗ ਜਾਂਦੀ। ਹੁਣ ਸਮਝਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਇੱਥੇ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰੀਏ, ਮਦਦ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਨਾ ਕਰੀਏ ਜਾਂ ਘੱਟ ਕਰੀਏ। ਦੇਖੋ, ਤੁਸੀਂ ਫੈਸਲਾ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਇੰਨਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਜੇ ਔਖਾ। ਯਾਦ ਰੱਖਿਓ ਬਸ ਇੱਕ ਕੰਮ ਦੀ ਗੱਲ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਕੇ ਉਸਨੂੰ ਨਾਲਾਇਕ ਨਾ ਬਣਾਓ। ਸਗੋਂ ਜੇ ਸੱਚਮੁੱਚ ਹੀ ਮਦਦ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇੱਕ ਕਦਮ ਅੱਗੇ ਵਧੋ। ਲਾਇਕ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਉਸ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਉਹ ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਸਿਖਾਓ, ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਸਿਖਾਓ। ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਬਸ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੀ ਗੱਲ, ਆਹ ਆਪਣਾ ਸਕੈਜੂਲ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਤਾਂ ਸਕਰੀਨ ਸ਼ੋਟ ਲੈ ਕੇ ਰੱਖ ਲਿਓ ਤੁਸੀਂ। ਸੋਮਵਾਰ ਅਤੇ ਬੁੱਧ ਮੰਗਲਵਾਰ ਆਪਾਂ ਪਲੱਸ ਵਨ ਅਕਾਊਂਟੈਂਸੀ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ਾਮੀ ਸਹੀ 5 ਵਜੇ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ। ਬੁੱਧਵਾਰ ਨੂੰ 10th ਇਕਨੋਮਿਕਸ ਪੰਜਾਬ ਬੋਰਡ ਵਾਲਿਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਅਤੇ ਵੀਰਵਾਰ ਨੂੰ 10th ਇਕਨੋਮਿਕਸ CBSE ਵਾਲਿਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਸ਼ਨੀਵਾਰ 10ਵੀਂ ਦਾ ਮੈਥ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਜੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਹੈ ਜਸਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਸਿੰਘ ਸਾਇੰਸ ਕੰਸੈਪਟ ਕਲਾਸਿਸ 2.0। ਅੱਜ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਹੈ ਅਤੇ ਆਪਾਂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ 10ਵੀਂ ਕਲਾਸ ਮੈਥਸ ਵਿੱਚੋਂ। ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਟੋਪਿਕ, ਬੜਾ ਪਿਆਰਾ ਜਿਹਾ ਟੋਪਿਕ ਸੀ ਕਿ ਆਪਾਂ ਕਿਵੇਂ ਦੱਸ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕਿਸੇ ਫਰੈਕਸ਼ਨ ਦਾ, ਇੱਥੇ ਰੈਸ਼ਨਲ ਨੰਬਰ, ਹਾਂ ਰੈਸ਼ਨਲ ਨੰਬਰ ਬੋਲੀਏ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਧੀਆ, ਕਿਸੇ ਪਰਿਮੇਯ ਸੰਖਿਆ ਦਾ ਰੈਸ਼ਨਲ ਨੰਬਰ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਦਸ਼ਮਲਵ ਰੂਪ ਹੁੰਦਾ, ਡੈਸੀਮਲ ਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦੀ, ਡੈਸੀਮਲ ਐਕਸਪੈਂਸ਼ਨ, ਉਹ ਟਰਮੀਨੇਟਿੰਗ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਨੋਨ ਟਰਮੀਨੇਟਿੰਗ ਹੋਏਗੀ, ਜਿਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਆਪਾਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ਾਂਤ ਹੋਏਗੀ ਕਿ ਅਸ਼ਾਂਤ ਹੋਏਗੀ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇਹ ਸਮਝੋ ਵੀ ਇਹ ਸ਼ਾਂਤ ਅਤੇ ਅਸ਼ਾਂਤ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਟਰਮੀਨੇਟਿੰਗ ਹੈ ਕਿ ਨੋਨ ਟਰਮੀਨੇਟਿੰਗ ਹੈ, ਇਹ ਕੀ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਜੀ, ਮਾੜਾ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਿਓ। ਦੇਖੋ, ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂ, ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ 15/2 ਕੀਤਾ ਮੈਨੂੰ, ਠੀਕ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਮੈਨੂੰ ਭਾਗ ਕਰੂੰਗਾ 7.5 ਆਊਗਾ, 7.5 ਬਸ, ਠੀਕ ਹੈ, ਨੋਰਮਲ। ਇੱਕ ਹੈਗਾ 10/3, ਹੁਣ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਗ ਕਰੂੰਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਦੇਖ ਲਓ, ਚਲੋ 3 ਨੂੰ ਪੁਆਇੰਟ ਲਿਆ, 0 ਲਾਈ ਪੁਆਇੰਟ ਲਿਆ, ਫਿਰ 3 ਨੂੰ ਫਿਰ 0 ਲਾਈ, 3 ਨੂੰ, ਇਹ ਤਾਂ ਫਿਰ ਚੱਲਦਾ ਹੀ ਰਹਿਣਾ। ਦੇਖੋ, ਇਹ ਤਾਂ ਚੱਲਦਾ ਹੀ ਰਹੇਗਾ। ਹੁਣ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਵੀ ਨੰਬਰ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ ਡੈਸੀਮਲ ਫੋਰਮ ਨੋਨ ਟਰਮੀਨੇਟਿੰਗ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ, ਇਹ ਨੋਨ ਟਰਮੀਨੇਟਿੰਗ ਹੈ, ਇਹ ਵਾਲਾ ਨੋਨ ਟਰਮੀਨੇਟਿੰਗ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਅਸ਼ਾਂਤ, ਵੀ ਇਹ ਸ਼ਾਂਤ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਸਿੱਧੀ ਜਿਹੀ ਗੱਲ। ਇੱਕ ਇਹ ਹੈਗਾ ਜੀ ਟਰਮੀਨੇਟਿੰਗ, ਜਿਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਸ਼ਾਂਤ ਦਸ਼ਮਲਵ ਰੂਪ। ਫਰਕ ਕੀ ਹੈ, ਫਰਕ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਿਖ ਰਿਹਾ ਤੁਹਾਨੂੰ, ਉਹ ਸ਼ਾਂਤ ਹੈ, ਉਹ ਰੁਕ ਗਿਆ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਰੁਕਦਾ, ਇਹ ਜਾਈ ਜਾਂਦਾ। ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਕੀ ਖਾਸ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹੁਣ ਕੁਐਸਚਨ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਪੁੱਛਿਆ ਆਪਣੇ ਤੋਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਬਿਨਾਂ ਵਿਦਾਊਟ ਐਕਚੁਅਲੀ ਪਰਫੋਰਮਿੰਗ ਲੌਂਗ ਡਿਵੀਜ਼ਨ, ਬਿਨਾਂ ਭਾਗ ਕੀਤੇ ਆ, ਬਿਨਾਂ ਲੰਬੀ ਵੰਡ ਕੀਤੇ ਆ, ਪੰਜਾਬੀ ਚਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਈ ਸੀਗਾ ਆਈ ਥਿੰਕ, ਬਿਨਾਂ ਲੰਬੀ ਵੰਡ ਕੀਤੇ ਆ, ਇਹ ਦੱਸੋ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਇੱਥੇ ਬਿਨਾਂ ਵੰਡ ਕੀਤੇ ਆ, ਬਿਨਾਂ ਵੰਡ ਕੀਤੇ ਦੱਸੋ ਕਿ ਅਨਸਰ ਸ਼ਾਂਤ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਅਸ਼ਾਂਤ ਹੋਊਗਾ, ਟਰਮੀਨੇਟਿੰਗ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਨੋਨ ਟਰਮੀਨੇਟਿੰਗ ਹੋਊਗਾ। ਆਪਾਂ ਤਾਂ ਵੀ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਕੇ ਕੱਢੇ, ਬਿਨਾਂ ਡਿਵਾਈਡ ਕਰਕੇ ਕਿਵੇਂ ਕੱਢੀਏ, ਇੱਕ ਸੌਖਾ ਜਿਹਾ ਤਰੀਕਾ ਜੀ, ਉਹ ਪਿਆਰ ਨਾ ਸਮਝੋ, ਜਮੀ ਸੌਖਾ ਜਿਹਾ ਤਰੀਕਾ, ਪਰ ਉਸਨੂੰ ਸਮਝਣ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇੱਕ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਹਲਕੀ ਜਿਹੀ ਚੀਜ਼ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਬਿਠਾਉਣੀ ਪਏਗੀ। ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਨੰਬਰ ਸ਼ਾਂਤ ਹੁੰਦਾ, ਚਾਹੇ ਜਿੱਡਾ ਮਰਜ਼ੀ ਆਪਾਂ ਕਹੀਏ ਲੰਬਾ ਹੋਵੇ ਨੰਬਰ, ਇੰਨਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਵੀ ਉਹ ਸ਼ਾਂਤ ਹੁੰਦਾ, ਟਰਮੀਨੇਟਿੰਗ ਹੁੰਦਾ, ਤਾਂ ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਪੁਆਇੰਟ ਕੱਟ ਕੇ ਨੀਚੇ ਕੀ ਆਏਗਾ, 1, 2, 3, 4, 5, 0 ਇਹ ਆਏਗਾ, 3.4 ਹੈ, ਇਹਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ, 34/10, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਬਣੇਗਾ। ਜਾਂ ਫਿਰ ਇੱਕ ਹੋਰ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲੀਏ ਆਪਾਂ, 4.567, ਇਹਦਾ ਕੀ ਬਣੇਗਾ, 4567/
पॉइंट तो बाद एक दो तीन डिजिट्स हैं तो तीन जीरोस। मुख्य की गल यह है तुम सारे देखो की कॉमन नज़र आ रहा थानू नज़र आ रहे एक दे नाल बहुत सारे जीरोस, एक दे नाल एक जीरो, एक दे नाल तीन जीरो, ये सारे विच यही आएगा। दस, सौ, हज़ार, दस हज़ार, मतलब दस की पूरी फैमिली होगी। सीधी जी गल है जी, ये कुछ भी हो सकता है टेन की पावर दे विच, कुछ भी। या इसनों आप कहीए कि हो सकता है टेन का मतलब फाइव इंटू टू की पावर दे विच। हुण गल सिर्फ इन्नी कु है कि डिनोमीनेटर है जिहड़ा वह इस पावर च होना चाहिए। नाले एक गल होर भी है बड़ी सोहनी, तुहानू मैं जिहड़ी होर दसदा कि बड़ी अजीब जी गल, जिहड़ा फाइव इंटू टू है असल च फाइव उपर एन ते टू उपर एम लिखा जाता है। पांच भावें जिन्नी मर्जी वार हो, दो भावें जिन्नी मर्जी वार हो, ठीक है जी। तो सिर्फ पांच ते दो अगर नीचे हैगे ने तो तुहाडी जिहड़ी डेसिमल एक्सपेंशन होएगी और टर्मीनेटिंग होएगी। हाँ जी, तो हुण तुहानू पिछली चीज़ देख के एक गल क्लीयर होगी होनी, डेसिमल एक्सपेंशन दे विच अगर वो टर्मीनेटिंग है, शांत है, तो एक चीज़ बड़ी खास होंदी है, वो चीज़ हैगी है जी फाइव ते टू, जिन्ने मर्जी होण। इस करके आप इतने एम ते इतने एन लिख देने होंने, जिन्ने मर्जी होण, पर होने चाहिए ने पांच अते दो, सिर्फ पांच अते दो, उस तो अलावा होर कुछ नहीं होना चाहिए। तो बस इसे रूल नू लैके इत्थे आपां गलबात करते हैं। बड़ा ध्यान नाल देखियो, मैथड बिल्कुल सिंपल है। करना की है जी, तुसी डिनोमिनेटर नू फड़ना है, हर नू फड़ना, तुसी आ देखो आ देखिया करना की है, आप लिया इकत्ती पच्ची इत्थे, ठीक है। एक चीज़ होर, डिनोमिनेटर नू लैण तो पहला एक गल गौर करियो कि कितने ये कैंसलेशन तो नहीं इन्हां दे विच होंदी। अगर इन्हां विच कैंसलेशन होंदी है, आपस कटदे पए ने, तो पहला कटा लो फिर अगे काम करो। तो हुण आपां कटदे तां दिखदे नहीं हैगे, तो तुसी आपां सीधा फैक्टराइजेशन करांगे, करांगे किवें, तुहानू पता जवाक वाला काम, पाँच ते किता 625, पाँच ते किता 125, पाँच ते किता 25, फिर पाँच ते किता 525, फिर पाँच ते किता 1। तो पाँच अपने कोल इत्थे किन्नी वारी आ गए, पाँच वारी आ गए, ठीक है। तुसी इत्थे एक होर भी पखंड कर सकते हो, टू रेज टू पावर, टू तो है नहीं गे, तो आप जीरो तो पा सकते हाँ, जीरो पाने की है, जीरो तो पै सकती है। तो लिखांगे किवें जी, इत्थे लिखांगे हेयर डिनोमीनेटर ऑफ गिवन रैशनल नंबर इज इन द फॉर्म ऑफ फाइव रेज टू पावर एम, टू रेज टू पावर एन। कि जिहड़ा इत्थे हर है, आप मैं पंजाबी तुहानू बोल देना, जिहड़ा हर है सॉरी परिमेय संख्या का जिहड़ा हर है वह पांच शक्ति एम गुणा दो उहदी घात अंक एन दे रूप विच है। इसलिए सो बस इट विल हैव टर्मीनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन। बस इन्ना को क्वेश्चन है जी, है इसके पंजाबी नीचे आप लिख देवे, इसलिए इसका शांत दशमलव रूप होगा, ठीक है। या आई थिंक शांत आवर्ती वाला कुछ इदा बोलते सी, तो क्वेश्चन सौखा जहा सी, ठीक है। तो एक क्वेश्चन मैं होर करवाना, बड़ा प्यारा जहा क्वेश्चन है, आई थिंक वो टेंथ क्वेश्चन है थोड़ी बुक के 77/210। चलो करना किवें, उही गल बात है जी, 77/210 लिखा पे, गल्लां की ने, गल्लां उही ने। हर नू चको, डिनोमीनेटर नू चको, तो फैक्टराइज शुरू कर दो, पर उस तो पहला गलती नहीं करनी, इसनू कटाना जरूरी है, कटाओ इसनू पहला। 11/7 दा 30/7 गया, 37/210, 7 + 1 = 9 लगी 0। तो हुण तुसी बस 30 दे फैक्टराइजेशन कर दो जी, 2 + 15, 3 + 5, 5 + 1, तो 30 दे इत्थे आ गए 2 × 3 × 5, सारे 1-1 टाइम ने जी। इत्थे देखो
कला दो ते पांच नहीं आया, उस तो इलावा भी तीन आके विच घुस गया। तीन नहीं होना चाहिए सीगा, तो जे इत्थे तीन भी या मतलब कोई ऐसा होर नंबर आ जाए तो पक्की गल है भी वह नॉन टर्मीनेटिंग होगा जी। तो खास गल ये भी है, लिखांगे आपां इत्थे इज नॉट इन द फॉर्म ऑफ 5^m, 2^m कि जिहड़ा परिमेय संख्या का हर है वह इस रूप विच नहीं है, इसलिए यह अशांत दशमलव रूप होगा। इतने टर्मिनेटिंग लिखा आंसर आऊगा नॉन टर्मिनेटिंग, बस इन्ना क्या क्वेश्चन जमी सौखे जे क्वेश्चन ने। एक चीज़ मैं सोचा होर करवा देव निकी जी, एक क्वेश्चन सीगा नंबर मैं पता नहीं, इतने लिखा पे 23, मैं इतने हैशटैग पा दें आप 2^3, 5^3। देखो गल की है, नीचे अपन इस तरीके ना दे रखे ने 2^3 अलग है, इनटू ला लो मल्टीप्लाई ला लो, वैसे उन्होंने कुछ भी नहीं दे रखे आई थिंक इस दे विच खाली दे रखे। हाँ जी हाँ बिल्कुल खाली दे रखे, 2^3, 5^2 वैसे 2 लिखा पाया, चलो जो मर्जी लिखा हो। आपने की करना है तुसी देखो लिखो जिवें लिखा पाया उन्होंने। अगली गल खास देखो ये है, फैक्टराइजेशन करने की लोड़ नहीं हैगी, क्यों नहीं हैगी, दिता तो पैने यार, बस तुसी सिर्फ आ लाइन लिखो। इस तो बाद हुण तुसी आप सोचो डिनोमिनेटर की है, इस फॉर्म च हैगा जिहड़ी आपां नूं चाहीदी हुंदी है, हैगा सिर्फ 2 है ते 5 है, तां नोट नहीं पाणा इज इन द फॉर्म ऑफ 5^2, 2^n, सो इट विल हैव टर्मीनेटिंग डेसिमल एक्सपेंशन। बस तो इस वीडियो बस इन्ना कु ही, मिलते हैं आपां नैक्सट वीडियो दे विच। ये वीडियो तुहानूं किवें लगी प्लीज़ नीचे कमेंट करके दस्सियो जी। बाकी साड़ियां होर वीडियोज़ दे लिंक तुहानूं इत्थे मिल जाणगे, सबसक्राइब जरूर कर लियो, वध तो वध प्लीज़ चैनल में शेयर करियो। तो अगर तुसी मेरे काम नूं सपोर्ट करना चाहते हो तो नीचे पेटीएम नंबर दिता हो। चंगा जी, सत श्री अकाल।